अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रोनी और आप देख रहे हैं RZ मोटो ब्लॉग्स। गांडू मजाक करो भाई। ये वीडियो स्पेशली किसी के लिए है। ये वीडियो मैं किसी को डेडिकेट कर रहा हूँ। ये वीडियो किसी को डेडिकेट कर रहा हूँ, समझ गए हो? आई लव यू। और जिन्हें भी ये मैं डेडिकेट कर रहा हूँ, बहुत मोहब्बत है मुझे उनसे भाई, बहुत मोहब्बत है, नेक्स्ट लेवल। खड्डे बहुत हैं यार, बहुत खड्डे हैं, बहुत मतलब ऊंच नीची होता जो ब्रिज होता है ना, ब्रिज। ये मैं ब्रिज पर हूँ, बहुत बड़ा ब्रिज है और ऊंचा नीचा अजीब सा ब्रिज है। भेड़ियाँ बाइक उछल रही है बहुत। भाई हम आपको मोटो जीपी स्टाइल में रैप मैचिंग दिखा देते हैं।
I love you सर, एक्सपीरियंस सर, एक्सपीरियंस। अब ये मुझे इतना डर लग रहा है कि अगर ये व्लॉग मेरे बड़े भाई ने देख लिया, भाई आई एम सॉरी फॉर माय लैंग्वेज, गांड फाड़ देगा वो बंदा मेरी। मेरे भाई को मेरी तेज राइडिंग से नफरत है। मेरा भाई कहता है ऐसी राइडिंग करोगे बाइक नहीं निकालने दूंगा मैं, लेकिन मुझे मेरे भाई से प्यार है भाई, वो मेरी जान का टुकड़ा है, मेरा सब कुछ है भाई, वो मेरा सब कुछ है, जो मर्जी हो वो मेरा सब कुछ है। बाइक निकालने दे भाई, नहीं निकालने दे, जैसा भी है भाई, मेरा भाई है, मुझे उससे प्यार है। तो समझा करो ना, भाई को मक्खन तो लगाने तो चुप हो यार थोड़ी देर के लिए, मेरे भाई को मक्खन लगाने तो, मेरा भाई तो समझे। मेरे भाई को मक्खन लगाना तो फिलहाल मेरे को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। स्पीड हम डाल लेते हैं माइल्स पर आवर में। चलो भाई, इतना सा मुख्तसर सा व्लॉग था, बस ये मैंने किसी को डेडिकेट करना था। क्यों? क्योंकि वो मुझसे बड़ी मोहब्बत करते हैं, मैं उनसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ। उन्होंने वैसे ही मुझे कहा था, बेटा पीड़े चीड़े नहीं मारते आजकल तुम। मैंने बोला ठीक है भैया, हियर यू गो, यू नो। उनका नाम नहीं लूँगा अब मैं, क्योंकि बड़े अजीज़ हैं वो मुझे, और मैं नहीं चाहता उनका नाम लूँ और उन्हें बुरा लगे और फिर मैं उन्हें खो दूँ। क्यों? अमीर है भेड़िया, वो अमीर है, तो लाहौर जाऊँगा, बाइक कौन देगा भेड़िया मुझे? हैं, समझा करो भैया, समझा करो। मजाक करो, जस्ट अ जोक। खैर, हम आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। आपसे मिलेंगे हम इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। ओह माय गॉड, इतना अच्छा मौसम है यार। ओह, आई लव माय R6 ब्रो, फक या, आई लव माय R6, गॉड डैम इट। मेरी R6 से अच्छी कोई बाइक ही नहीं भाई। मैं जाऊँ तो कल जाके H2 ले आऊँ, सुजुकी 1000। मैं दुनिया की महंगी से महंगी बाइक सुपर वगैरह ले आऊँगा। मैं डुकाटी की सुपर वगैरह ले आऊँगा, $1,00,000 उसकी प्राइस है, और फिर आप टैक्स टूक्स डाल लो तो H2R कुछ भी नहीं है उसके सामने, ठीक है, जितनी महंगी सुपर वगैरह है, समझ रहे हो? हाँ जी, मैं वो भी ले आऊँ, लेकिन क्यों लोग कहते हैं भाई बड़ी बाइक होनी चाहिए, हाई सीसी होनी चाहिए, हाई। अबे क्यों हाई सीसी होनी चाहिए? हाई सीसी में रखा गया है भाई, पागल लोग हैं भाई, हाई सीसी चाहिए, हाई सीसी चाहिए। अबे भाई, सीसीयों तो कुछ नहीं होता, ठीक है, समझा करो। तो खैर, हम आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। आई लव यू ऑल, थैंक यू फॉर योर सपोर्ट। अगर ये वीडियो देख रहे हो तो मैं तुम्हारी माँ की कसम लाइक कर देना यार, खुदा की कसम, मैं मजाक नहीं कर रहा यार। अब बहुत हो गया बहन, जो व्यूज़ इतने आते हैं, सब्सक्राइब को करता नहीं, लाइक को करता ही, तुम्हारी मैं ऐसी की तैसी मारूँ। तुम्हें तुम्हारी माँ की कसम है, लाइक करके जाना, सब्सक्राइब भी करो अगर तुम नए आए हो तो। तुम्हें कसम है भाई, अब कह रहा हूँ यार, मैं 3 बार बोल चुका हूँ, ठीक है। आप लोग अपना ख्याल रखें। हम आपसे मिलते हैं अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन।